अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे और बढ़िया ही रहना। आज हम आप लोगों के लिए एक लेकर आए हैं ऐसी वीडियो जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। और ये आप जो मेरे पीछे प्लेन देख रहे हो, बेसिकली ये प्लेन नहीं है, प्लेन का ढांचा जैसा है। हाल ही में इसकी ओपनिंग होने वाली है। ये गुजरात का पहला रेस्टोरेंट बनने वाला है। तो आप देख सकते हो कि ये पूरा प्लेन जैसा ही दिख रहा है। और बेसिकली ये प्लेन ही है समझो, लेकिन इसका ढांचा ही रखा हुआ है और इसमें पूरा रेस्टोरेंट बना के रखा है। अभी इसकी ओपनिंग नहीं हुई है। तो सुनने में आ रहा है कि दिवाली के पहले या तो दिवाली में इसकी ओपनिंग हो जाएगी। लुक देखो यार, सेम रियल वाला है। क्या बोलते मयूर भाई? हाँ, बहुत मस्त है। कैसा है? हाँ, रियल है कि नहीं? जरूर आना, अपन ओपन होगा तब। तो ये जो पीछे प्लेन देख रहे हो भाई, सेम फीलिंग आ रही है ओरिजिनल प्लेन की। बट ये एक रेस्टोरेंट बनने वाला है और बन गया है। तो इसकी ओपनिंग दिवाली तक हो जाएगी और जिस दिन ओपनिंग होगी इंशाल्लाह हम ज़रूर आएंगे इसका पहला वीडियो बनाने। कोशिश तो अपनी लगी हुई है भाई, बाकी ऊपर वाला मेहरबान होगा तो ज़रूर हम बनाएंगे पहली वीडियो। यार इसका लुक इतना औसम है कि मैं क्या ही बताऊँ। काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था इसकी वीडियो बनाने के लिए, बट टाइम नहीं आ रहा था। नेशनल हाईवे 48 जो कि बड़ौदा में पड़ता है। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं होटल लीजेंड, इसके जस्ट बाजू में ही है। और अभी इसकी ओपनिंग नहीं हुई है, तो यार अंदर क्या है कैसा है सिस्टम हमें पता नहीं है। जब इसकी ओपनिंग होगी तो हम इसको जरूर दिखाएंगे पूरे तरीके से और चाय वाय पी के भी आएंगे अंदर। क्या बोलते हैं मयूर भाई? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में बताना क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा। और अगर वीडियो ना भी अच्छी लगी हो तो डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में बता देना कि क्या बुरा था क्या अच्छा था, ताकि आने वाली वीडियो में हम कुछ अच्छा करके दिखाएं। तो मिलते हैं फिर किसी ऐसी जगह पे, जब तक के लिए टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ व सलाम। तो भाई अभी हमें यहाँ से निकलना होगा क्योंकि बारिश इतनी जोर से आने वाली है। आप देख सकते हो मेरे पीछे कितना काला काला बादल हो चुका है। राइडर भाई चल फटाफट, नहीं तो भीग जाएंगे अपने। चले चलो चलो चलो, नहीं भीगने वाले हैं भाई।